नागपुर की इस जगह पर ऐसी बिरयानी मिलती है जो पूरे नागपुर में और कहीं भी नहीं मिलती है, बस ये धर्मपीठ की इसी जगह पर मिलती है नागपुर की बेस्ट ऑफ बिरयानी। तो ये है आरटीओ बिरयानी। तो यहाँ पर मिलती है लेगोन की बिरयानी, जिसके बारे में आपने कभी सुना भी नहीं होगा। और तो ये होता है लेगोन चिकन, जिसे पकने में बहुत ही समय लग जाता है, पर लोगों को काफी पसंद आ रहा है। लोग बड़ी ही दिलचस्पी के साथ खाते हैं और बनते ही केवल ये 4 घंटे में खत्म हो जाती। तो अगर आपको भी खाना है तो SK आरटीओ चिकन बिरयानी, तो एड्रेस कैप्शन में। और अगर हमारी वीडियोस दिखा के आते हो तो आपको 25% का डिस्काउंट मिलेगा। और ऐसी ही फूड वीडियोस को देखने के लिए हमें फॉलो करना ना भूलें।